अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू नौरैन वर्ड। मैं हूं नौरैन और आप देख रहे हैं नौरैन वर्ड। तो आज हम बना रहे हैं सेब का मुरब्बा, जिसके लिए हमें चाहिए सेब, चीनी, लेमन जूस, सब्ज इलायची, टाटरी, काली मिर्चें और ज़ीरा। पानी में 1 नमक चम्मच डाल लें। सेब को अच्छे से छील लें और इसको नमक मिले पानी में डाल देंगे, क्योंकि नमक मिले पानी में डालेंगे तो सेब काले नहीं होंगे। को सुराख करके इस तरह से नमक वाले पानी में डाल दें। एप्पल्स को साफ करके इनको पानी में उबाल लेते हैं। एप्पल्स को 8 मिनट के लिए उबालें। 8 से 10 मिनट में ये सेब तैयार हो गए हैं। जिस पानी में सेब उबाले हैं उसी पानी में हम चाशनी तैयार कर। चाशनी के लिए हम चीनी डालेंगे, ये इलायची के दाने डालेंगे, काली मिर्च पाउडर, लेमन जूस डालेंगे इसमें, और इसमें साथ ही हम एप्पल डाल देंगे। मुरब्बे की चाशनी ज़बरदस्त तैयार हो गई है। आइए हम इसको अब सर्व करते हैं। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक दें नौरैन को इजाज़त। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।